शहद और सौंठ से लॉलीपॉप बनाएंगे जो बच्चों को बहुत पसंद आता है, जिसे हम शुगर कैंडी या फिर हनी कैंडी भी बोल सकते हैं। इसके लिए जो सामग्री लगेंगी वो इस प्रकार है। यहाँ पे मैंने 1 कप चीनी शुगर लिया है और मैंने 1/4 कप शहद हनी लिया है। और ये कुछ स्पाइसी है, ये काली मिर्च 10 से 15 है ये, और ये लौंग ये भी 10 से 12 है, और ये सौंठ लिया है जिसे सूखा जिंजर या सूखा अदरक बोलते हैं। इसे धो के साफ कर लेते हैं और इसका ये सफ़ेद वाला पाउडर निकाल देना है हमें। इसके लिए सबसे पहले हमें इसका एक हम पाउडर बना लेंगे। इसके लिए मैं एक जार लूँगी और इसमें काली मिर्च और डाल के इसे हम इसको धो के इसके सफ़ेद पाउडर निकाल के इसके साथ हम इसका एक पाउडर बना के लेके आएंगे। अब हमारा ये पाउडर बन के तैयार है। अब हम सबसे पहले शुगर डाल, अब हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी 2 चम्मच डालेंगे। अच्छे से मेल्ट करना है हमें। गैस का फ्लेम हमें मीडियम आंच पे रखना है, हमें मध्यम आंच पे से पूरी तरह से मेल्ट होने देना है। अब हमारा ये चीनी पिघल चुका है, चाशनी बन रहा है, पूरी तरह से पिघल गया है। देखिए अब हमारा चीनी पूरी तरह से पिघल चुका है। अब हम इसमें ये पाउडर लौंग सौंठ और काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। पूरा नहीं डाल रही हूँ मैं, हनी डाल देंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स करना है। इस समय गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखना है ताकि ये जले नहीं। इसका कलर चेंज हो गया है अभी। हनी सौंठ काली मिर्च और लौंग ये सर्दी जुकाम में बहुत लाभदायक होता है। बच्चे वैसे ही लॉलीपॉप बहुत पसंद से खाते हैं, तो ये भी अगर खा लेते हैं तो उनको एक सर्दी जुकाम में राहत भी मिलेगा और हनी भी उनको खा लेंगे वो। देखिए इस तरह से बन गया है। अब हमारा ये लगभग बन चुका है। हमें चेक करना है कि ये अच्छे से हुआ है कि नहीं। इसके लिए हम एक कटोरी में पानी लेके उसमें हम 1 ड्रॉप डाल के देखेंगे। इसके बाद हम इसे ऐसे उठा के ऐसे देखेंगे। देखिए इस तरह से अगर जम गया है, इस तरह से बॉल बन रहा है, तो ये है हमारा अब हो चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। अब हमारा ये बन चुका है। अब हम इसके लॉलीपॉप बनाते हैं। अब हम इसे थोड़ा ठंडा कर लेना है, नहीं बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, नहीं तो ये जमने लग जाएगा। थोड़ी रूम टेम्परेचर में हमें इसे ठंडा करना है। चलो अब हम इसके लॉलीपॉप बनाएंगे। इसके लिए मैंने ऐसे स्टिक रखा है। ये आप टूथपिक रख सकते हैं या फिर आपके पास कुछ ऐसा है तो रख सकते हैं। इसे फॉइल पेपर में बनाना है तो ये चिपकेगा नहीं, आसानी से निकल जाएगा। पहले से ऐसे अरेंज करके रख लीजिए और धीरे धीरे अब हमें इस टाइप का डालना है। देखिए स्टिक के ऊपर डालना है ताकि उसके ऊपर से जम जाए। धीरे धीरे डालिए। बच्चों का मनपसंद लॉलीपॉप। इसे हल्का गरम में ही डालना है, नहीं तो ये पूरी तरह ठंडा होने के बाद ये पूरी जम जाएगा। अब हमारे ये लॉलीपॉप बन गए हैं,
सूख गए हैं आराम से, देखिए ऐसे। अब हम इसको निकालते हैं। ये सूखने के बाद बहुत इजीली निकल जाता है, देखिए इस तरह से। देखिए बहुत ही जल्दी भी बनते हैं और बहुत जल्दी भी निकलता है इस तरह से। एक और निकाल कर दिखा देती हूँ, एक और निकाल के आपको दिखाती हूँ। देखिए इस तरह से सूख गए हैं, ये बन गया है। अभी इसी तरह सारे निकाल देते हैं। अब हमारा लॉलीपॉप्स बन गए हैं, देखिए कितना सुंदर है। बच्चे का मन पसंद है, बच्चों को बहुत पसंद आएगा। अब बच्चों को सर्दी जुकाम होते रहता है, अगर इसे खा लेंगे तो बहुत फ़ायदेमंद भी होगा, क्योंकि हनी, सौंठ, काली मिर्च, लौंग, ये सब सर्दी जुकाम में बच्चों को राहत मिलेगी। आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आज आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।